सब्सक्राइब कर दे खान प्रोडक्शन को और बेल आइकन को भी दबा दे ताकि हमारी वीडियो आपको मिलती रहे। आप देख रहे हैं खान प्रोडक्शन यूट्यूब चैनल और मैं हूं मोहम्मद यूसुफ। आज मैं आपको इस इंटरेस्टिंग वीडियो में मैं बताने वाला हूं कि आपने अपने नाम की रिंगटोन कैसे बनानी है। आप लोग बहुत परेशान होते होंगे कि अपने नाम की यार वीडियो बना लें, अपने नाम का रिंगटोन बना लें, सॉरी। तो मैं आज आपको बताता हूं कि आप अपने नाम की रिंगटोन कैसे बना सकते हैं। तो आपको सबसे पहले जाना है गूगल क्रोम में। गूगल क्रोम को ओपन करना है। गूगल क्रोम को ओपन करने के बाद आपको सर्च टैब में लिखना है नेम रिंगटोन। इसको ओपन सर्च करना है। सर्च करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस शो होगा। इस तरह का इंटरफेस शो होने के बाद आपको सबसे पहले ये वेबसाइट नज़र आएगी। ये देख रहे हैं, आपको सब नज़र आ रही होगी। इस वेबसाइट पे आपने क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको इसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस शो होगा। इस तरह शो होने के बाद आपको ये नज़र आ रहा होगा क्रिएट योर नेम रिंगटोन। तो आपने इस पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपने जाना है नीचे। नीचे आने के बाद आपको सबसे पहले यहाँ पर अपना नाम लिखना है। जैसे कि मैं अपना नाम लिखता हूँ, देखें MUHAMMAD मोहम्मद। उसके बाद YOUSAF यूसुफ। उसके बाद नीचे आपको नज़र आ रहा होगा, ये देखें ये ऑप्शन जो है, जो साथ में बोलती है वो इंग्लिश में बोलती है प्लीज़ पिक अप द कॉल, समवन इज़ कॉलिंग यू, यू हैव ए कॉल, यू जस्ट रिसीव्ड ए टेक्स्ट मैसेज, एडेड योर कस्टम मैसेज। मैं इसको सेलेक्ट करूँगा प्लीज़ पिक अप ए कॉल। ठीक है, तो मैं क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पर आपको कोई भी आप टून लगा सकते हैं, फ़ोन बेल, मैसेज टून, रोमांटिक थीम म्यूज़िक, अलार्म, आईफोन रिंगटोन। मैं तो फ़ोन बेल लगाऊंगा। इसे मैंने सर क्लिक किया तो आपने क्लिक करना मेक रिंगटोन। इस पे क्लिक करने के बाद आपको कुछ ही देर में बाद में रिंगटोन मिल जाएगी। देखते हैं कि ये कहाँ पे अब खुलेगी। जैसे कि मैं इसको चलाता हूँ, ओपन करता हूँ कि ये कैसे रिंगटोन बनी है या नहीं। देखें, आप प्ले करता हूँ। हाँ दोस्तों, तो ये आप सुन रहे हैं कि ये क्या बोल रही है। दोबारा प्ले करता हूँ। सॉरी, क्यों नहीं चल। ये देखें दोस्तों, मेरी रिंगटोन बन चुकी है। तो आपको मैं प्ले करके दिखाता हूँ। यूसुफ खान, प्लीज पिक अप। आपने सुन लिया, ये देखें मेरा नाम उसने बोला है यूसुफ खान। ओके, अल्लाह हाफिज़। चलते हैं नेक्स्ट वीडियो की तरफ। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक कर दें। अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर दें और बेल आइकन को भी दबा दें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप सबसे पहले देख सकें। खुदा हाफिज़। चलते हैं नई वीडियो की तरफ। ओके, अल्लाह।